फिर से देखिए हम लोग एक केसियो को ऑर्डर किए हैं। इसको अभी हम लोग ओपन करके देखेंगे। अभी फ्लिपकार्ट से इसको ऑर्डर किया है। इसको ओपन करके देखते हैं। हमने अभी फ़िलहाल ही इसको मतलब कि इसका मुंह को अभी खोले थे, तो दिखाते हैं कैसा है। ये देखिए हमने खोला, इसको निकालेंगे। ये देखिए कितना मज़ेदार है। और कुछ एक इसमें चार्जर था। ये देखिए मस्त चार्जर है। इससे चार्जिंग किया जाता है, लगा कर भी आप चला सकते हो और ऐसे भी चल सकता है। और देखते हैं इसमें क्या क्या क्वालिटी है। ये देखिए ओ भाई साहब, इसमें तो एक माइक भी है। इस माइक से आप हम लोग गाना भी गा सकते हैं। एक छोटा सा माइक दिया हुआ है। ओ भाई साहब कितना बड़ा है। देखिए देखते हैं इसको ओपन करके बजता है। ये देखिए गाइस, वाह, आप किसी भी तरीके से बजा सकते हैं। ये देखिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।